बैलगाड़ी के लंबे सफर में हमेशा वही सूखा और बोरिंग खाना होता है। कुछ ऐसा चाहिए जो लंबा टिके और खाने में मजा भी आए। मैंने सोचा कुछ ऐसा बनाऊं जो पेट भी भर दे, ले जाने में आसान हो और दिनों तक खराब भी न हो। मैंने आटे की पतली रोटी बेली, उस पे मसाले, नारियल और मिर्च रखी, फिर उसे कसकर लपेट दिया, छोटे छोटे टुकड़ों में काटा और तेल में कुरकुरा होने तक तल दिया। और यहीं से भाकरवड़ी की शुरुआत हुई। महाराष्ट्र के पुणे से निकली ये रेसिपी सफर के लिए बनाई गई। 1960 के बाद चितले बंधु जैसे ब्रांड्स ने इसे पहचान दिलाई और आज ये पूरे भारत में मशहूर है।